अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं? ठीक है। तो मेरा नाम है हसन तो मेरा नाम है हारिस। तो वैसे मुझे पता नहीं था, लेकिन मैंने आपको बताया मेरी। थैंक यू सो मच ब्रो। तो आज हम व्लॉग करने के चक्करों में पड़ गए हैं। आज हमारा करते होते थे व्लॉगिंग, लेकिन आज हमें जो था ना चक्कर पाट पड़ गया। हमने कहा चलो हम भी शुरू करते हैं व्लॉगिंग, तो देखते हैं आगे क्या बनता है। तो आज आपको हम अपने पूरे दिन की एक्टिविटी शो कराएंगे। हम आज अपने मेडिकल स्टोर पे जो था ना व्लॉग शूट करेंगे। प्यारे प्यारे लोगों, प्यारे प्यारे मेरे भाई और हारस की बहनों, देख लें हम पेशावर रोड पे इस टाइम गुजर रहे हैं और हम अपनी फार्मेसी की तरफ रवाना है। A few moments later. लोग अब हम पहुँच गए अपने स्टोर पे। अब आपको दिखाते हैं अगर हम लोग करेंगे गूगल मिला। आ जाओ। क्या हाल है? तो वोट के इधर आओ ना, आप तो आओ। देखिए यार क्या ठीक है, अल्लाह का शुक्र। टेंशन मिले भाई, ये हमारे साथ हो गए। कैसे गाइस आप? अभी एक और हमारे भाई आ रहे हैं, डायरेक्टर ब्रो। अब वो आएंगे ना, मेरे बड़े भाई साहब हैं वो इंटर अपने, वो अब आएंगे तो आपको हम ये बल्कि आ गया, इसको व्लॉग में यहाँ से लेते हैं। क्यों हसन? हाँ, इसको लेकर आए जाए। ये देखो ये आ रहा है, ये आ गया। इनसे मिले, ये हमारे इंटर ब्रो हैं। इनको तब बहुत तुम लोग को देख के वो अंदर आना अरे यार, और तुझे सामान ही मुका जाए करो दुकान को। अच्छा ये है जी हमारे बड़े भाई साहब, बड़ा भरा। ये नाल लिए परा ये लोग तुसी लोग सामान मुका दे दुकान को। जी साढ़े अंकल ने वहाँ भरा जी ने बड़े हो गए, बड़े हो गए बेचारे, पैसे खा जा रहे हो। टेंशन होती रहती है दुकान की। शादी में इनको नैन मान के डब्बे गिफ्ट ना कर दे। ये भी ठीक है। अभी दूध के डब्बों के पीछे ही लड़ाई कर रहे थे हमारे साथ। ये ठीक है, नैन वन के डब्बे आपको गिफ्ट कर दे। नैन वन नहीं बल्कि आपको हम देंगे इलेक्ट्रिसिटी 2 के बड़े डब्बे। कुछ आपको भी याद जरूर आया होगा। VR1 के डब्बे ना दे। ये देखिए कितने प्यारे भाई साहब। वो बिल आ गया जी। ये जी, हाँ जी भाई साहब को मिनी हार्ट अटैक आया, बड़ा आया है। काम चलाया करो। हाँ जी, इसको करवाते हैं ऐसे ही। आज में बेहतर लगा है। एसी की तरफ देना टुर गए यार मोहब्बता वाले। गाइस किसी ने लेना 25,000 का एसी सेल है, ब्रांड न्यू। सुकून है फोन चलाओ तुम यार, गर्मी से बुरा हाल हो रहा है यार, ये पंखे में नहीं सुकून आता। भेज दिया भाई, भेज दिया। बिल भी इतना ज्यादा आया तो हसन भाई ने क्या किया, एसी उतरवा दिया। ना हमारे भाई, हमारे जो हसन भाई है ना, वो शेख है थोड़े से ना, तो सिर्फ 15,000 का बिल आ गया, तो हसन भाई ने जो है टेंशन लेके ना एसी भेज दिया भाई। ऐसे गाने होते हैं साढ़े शेख साहब ने। अच्छा, तो अब पता लगा हसन भाई को लगी थी भूख, इनके पास से पैसे कोई नहीं थे इनके पास, ठीक है। इन्होंने ना ये एसी बेच के ना और ये दही भले मंगा लिए। क्या चीज हो आप? हाँ जी भाईजान, क्या कह रहे हैं आप? क्या कह रहे हैं आप? ऊंचा बोले ना, ऊंचा बोले, इनको आवाज आनी चाहिए लोगों को। क्या कह रहा हूँ मैं? ये नोट का जो भरा मैंने हमारे आगे ना दिखाएं, किसी और के आगे शो कराएं। ये पैसे थोड़ा तो सामान ले गए हो यार, इस मान की फकी आप कहाँ से पाड़ी है? चले मिलते हैं ब्रेक के बाद। देखें, ये अभी हम सामान लेकर आए हैं और हमारे प्यारे मोहित भाई मोबाइल से तो निकले हैं। भाई अब आपने मोहित भाई, काम है, आपने सामान को टैली करके लगा देना। ये लगाएं तो निकाल देगा। ये यहाँ पर सामान लगेगा हमारा।